बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम कैसे हैं आप सब लोग उम्मीद करती हूं कि आप सब अपने अपने घरों में खैर वाफियत से होंगे हमेशा की तरह आज भी अबीरा फूड सीक्रेट्स में बहुत ही मज़ेदार रेसिपी बन रही है काफ़ी दिनों के बाद रेसिपी बना रही हूँ मैं और यह है जी आलू के पराठे आलू के यूनिक पराठे हैं ये बहुत ही मज़े के बहुत ही यमी किस्म के बनते हैं आलू के पराठे आपने बहुत सारे खाए होंगे बनाए होंगे लेकिन ये थोड़े मुख्तलि हैं चले स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आपने क्या करना है एक मशीन में प्रोसेसर में किसी में भी आपने प्याज डाल लेना है ये मैंने बड़े साइज़ की एक प्याज़ ली है पाँच से छः मैंने हरी मिर्चें ली हैं दो बड़े चम्मच भर के जीरे के मैंने इसमें डाले हैं और ये कुटा हुआ भुना हुआ धनिया है धनिया पाउडर जो होता है ये दर सा पिसा हुआ है यहाँ पर मैं डालूँगी लाल मिर्चें चाट मसाला लहसुन अदरक और आपने ये बात जहन में रखनी है कि इसको आपने बहुत अच्छी तरह से चॉप करना है और यहाँ पे मैं आमचूर पाउडर डाल रही हूँ इसकी जगह आप नींबू भी डाल सकते हैं और ये दड़ा मिर्चें हैं यहाँ पे आप सिरका भी डाल सकते हैं और नींबू का रस भी डाल सकते हैं आ, मैंने सिरका डाला है आप भी आ, चाहें तो सिरका डाल सकते छोटा सा इसमें टुकड़ा आपने डाल देना है जी अदरक का थोड़ा सा धनिया थोड़ा सा पुदीना आपने इसमें ऐड कर लेना है और इसको बहुत अच्छी तरीके से फ़ाइन इसको आपने चॉप कर लेना है बिल्कुल बारीक आपने चॉप कर लेना है आप हाथ से भी कर सकते हैं अवन दस्ते में भी कर सकते हैं जिस तरह आपका दिल चाहे उस तरह कर सकते हैं यहाँ पर मैंने आटा ले लिया है जो नॉर्मल हमारा घर का आटा होता है चक्की का आटा वो हम मैंने लिया है आप इसकी जगह मैदा भी ले सकते हैं लेकिन मैं आपको रेफ़र करूंगी कि आप आटा ही इस्तेमाल करें तो बेहतर है आटे से इंसान का जो पेट है वो ख़राब नहीं होता मैदा मैदा जो होता है वो ज़्यादा खाने से इंसान का पेट खराब हो जाता है अब यहाँ पर आपने नमक हंस पे जायका डालना है आलू को मैंने बॉयल करके इनको मैंने पीस के रख लिया था और आलू आपने डालने हैं हाफ़ के जी मैंने लिया है जी आटा और हाफ़ के जी ही मैंने आलू लिए हैं इसमें आपने पानी बिल्कुल हल्का डालना है और इसको सख्त सी इसकी डो बना लेनी है बहुत नरम डो आपने नहीं बनानी क्योंकि ये आटा आपसे हैंडल नहीं होगा आपने बहुत ही सख्त डो इसकी बनानी है क्योंकि अगर आप सख्त नहीं बनाएंगे तो ये आटा आप आटा आपसे हैंडल नहीं होगा थोड़ी देर आप इसको रेस्ट पे छोड़ दें और फिर आप इसके मज़ेदार से पराठे बना लें ये पराठे आपको बहुत ही यमी बहुत ही मज़े के लगेंगे इस तरह का फील होगा कि जैसे आप आलू खा रहे हैं और बहुत ही मज़े के लगेंगे इसको थोड़ा हैंडल करना आपके लिए मुश्किल होगा आपने एक साथ ही इसको बेलना है और साथ ही आपने इसको पकाना है आपने इसको बेल के या इसके पेड़ बना के आपने छोड़ना नहीं है घी लगाएं आप बटर लगाएँ देसी घी लगाएँ आपकी अपनी मर्ज़ी है इस पे आप इनको इसको बनाना चाहें आप बना सकते हैं बहुत इजीली करके पहले पहले हम लोग बनाते थे जब पराठे हम लोग छोटे होते थे तो हम बनाते थे दो पेड़े लेके उसके दरमियान में आलू का बैटर रख के और हमारी अम्मियाँ जो हैं वो हमारी दादियाँ इस तरह के पराठे बनाती थी अब ये पराठे बहुत ही मज़े के बनते हैं आप एक दफ़ा ज़रूर बना के इसको स्नैक्स के तौर पे भी आप सर्व कर सकते हैं बच्चों को देख सकते हैं लंच बॉक्स में इनको आप डाल सकते हैं दे सकते हैं इनको डाल के इसको मैंने सर्व किया है मेयोनीज केचप और अचार के साथ सर्व किया इसके साथ मैंने टमाटर की चटनी भी बनाई थी और बहुत ही मजे के बहुत ही यमी से बने हैं ऊपर आप बटर डाल दें इसके थोड़ा सा इसका टेस्ट इन्हेंस करने के लिए आप बटर भी डाल सकते हैं इसके ऊपर ये घर का बना हुआ बटर है और बहुत ही मज़े का है आप ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करिएगा कमेंट्स करके मुझे ज़रूर बताइएगा अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि मेरी हर आने वाली न्यू वीडियो आपको आसानी के साथ मिल सके और मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया दीजिएगा और मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि मेरी रेसिपीज़ आपको कैसी लगती हैं अल्लाह हम सबको अपनी हिफ़ुमान में रखे हमें इसके लाल खाने की और कमाने की तोफ़ीकता फ़रमाए ये पराठे ज़रूर बनाइएगा और अपने घर से दांत वसूल कीजिएगा क्योंकि हाँ यूनिक चीज होती है और डिफरेंट चीज़ होती है तो बच्चे भी शौक से खाते हैं इसको और बड़े भी शौक से खाते हैं जब प्लेटर में लगी हो कोई यूनिक सी चीज़ तो दिल भी चाहता है उसको खाने के लिए चीज़ें वही होती हैं सिर्फ उनका जो इस्तेमाल होता है जो उनका तरीक़ाकार होता है वो थोड़ा सा मुख्तलफ होता है आप इसी तरीके से अपने दस्तर को सजाएं अल्लाह ताली हम सब के दसर में बरकट डालें अपने अड़ोस पड़ोस का ज़रूर ख्याल कर लीजिए क्या करें अगर कोई अच्छी चीज़ बनाएं तो अपने पड़ोसियों को ज़रूर दिया करें ज़रूर उनका ख़्याल किया करें और ऐसे घरों को अपनी नज़र में रखा करें कि जहाँ रिस्क की कमी है अल्लाह ताली उनको भी रिस्क का ता फरमाए अल्लाह ताली हमें भी रिस्क अलहाल खाने के और कमाने की तोफ़ी का फरमाए बहुत बहुत शुक्रिया अल्लाह हाफ़